हल्की फुल्की खांसी को नज़रअंदाज ना करें, खांसी बन सकती है गंभीर। खांसी होने के क्या कारण हैं और इनके लक्षणों को कैसे पहचाना जा सकता है, जानेंगे हमारी आज की वीडियो में। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ शो में, जहां आज हम खांसी के कुछ लक्षणों के बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि दवाओं के साथ साथ घरेलू उपाय करने से खांसी को कैसे नियंत्रण कर सकते हैं। ये सब जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें और वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें। खांसी तब होती है जब कोई चीज़ आपके गले में जलन पैदा करती है। ये सिर्फ एक रिफ्लेक्स है जो हमारे गले को साफ रखता है। श्वास मार्ग से हवा का तेज़ी से बाहर निकलना जो बैक्टीरिया को साफ करने में मदद करता है। बहुत से लोग अपना गला साफ करने के लिए नियमित रूप से खांसी करते हैं क्योंकि बैक्टीरिया हमारे फेफड़ों में शामिल होते हैं। ये खांसी केवल 2 सप्ताह तक ही रह सकती है। यदि इससे अधिक जलन होती है और ये 3 सप्ताह से अधिक समय तक बनी रहती है तो हमें डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि खांसी कितने प्रकार की होती है। पहली, सूखी खांसी कई लोगों को हो सकती है और आप इसे निष्प्रभावी कह सकते हैं, यानी खांसी होने का कोई खास कारण नहीं होता है और उसमें किसी तरह का बलगम भी नहीं होता है। सूखी खांसी कई कारणों से हो सकती है, जैसे जलन, सूखी खांसी की समस्या, सूजन या कोई शारीरिक तनाव। दूसरा है गीली खांसी, जिसे छाती की खांसी कहा जा सकता है। ये खांसी एक उत्पादक प्रकार की खांसी है। यहाँ फेफड़ों से बलगम बाहर निकल जाता है जिससे सीने में दर्द होता है और खांसी बनी रहती है। हमें सर्दी, फ्लू, निमोनिया और एलर्जी जैसी समस्या हो सकती है। बलगम को कम करने के लिए गीली खांसी को नियंत्रण किया जा सकता है। तीसरा है काली खांसी। ये खांसी खतरनाक हो सकती है क्योंकि ये फेफड़ों से अधिक मात्रा में ऑक्सीजन को छोड़ती है। ये एक जीवाणु संक्रमण है जो आमतौर पर कई लोगों में पाया जाता है, लेकिन ये निमोनिया, अस्थमा के दौरे और तपेदिक का कारण बन सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति को काली खांसी है तो इसे इलाज कराना शुरू कर देना चाहिए। जलती हुई खांसी, जैसे कि नाम से ही पता चलता है, अगर आपके गले में जलन हो रही है तो इसे जलती हुई खांसी कह सकते हैं। ये रोग एसिड रिफ्लेक्स और सीने में जलन का लक्षण है। जलन को जलन के रूप में महसूस किया जा सकता है और इससे खांसी होती है। यदि एक चिकित्सक ये निर्णय लेता है कि खांसी सर्दी या फ्लू के कारण होती है तो सामान्य सलाह है कि आराम करें, बहुत सारे तरल पदार्थ पिएं और अपने कोर्स चलने दें। अधिकांश मामलों में ये खांसी 1 से 2 सप्ताह के बाद चली जाती है। तो इसके लिए ऐसे कौन से उपचार हैं जो आपको करने चाहिए? पहला है हर्बल सिरप। हर्बल सिरप आपके गले की खराश के लिए सबसे अच्छा उपाय हो सकता है। साथ ही मेंथॉल फ्लेवर वाली कैंडी कभी कभी गले को ठंडक देती है। गर्म पानी पीने और हर्बल चाय के गर्म घूंट लेने से खांसी में राहत मिलती है। खांसी से इलाज का एक शानदार तरीका है तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्तों के साथ 1 चम्मच शहद लेने से कभी कभी हमें खांसी से राहत मिल सकती है। अगर आपको इन उपायों से ज़्यादा असर ना पड़े तो आपको तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई हो। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें और हम आपको मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में।